जानते हो, तुमसे मिलने से पहले तक गेट मेरे लिए कोई बंदिश थी नहीं। यहाँ कुछ तो होगा जिसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। वहाँ वो टेबल है, एक लकड़ी है, वहाँ औजार है। और इधर चाकू। चुप जाओ। अच्छा वो तुम्हें मुझे बताया क्यों नहीं? ये तुम्हारे नए दोस्त है क्या? यही तो मुझे लग रहा है, ये पक्का मिलर ने भेजा होगा मुझे पकड़ने के लिए। अयो, उन्होंने गेट खुला छोड़ दिया। मैं भागता हूँ यहाँ से। डेव, तुम उनके आगे जाकर उनका ध्यान भटकाओ। क्या? नहीं, बहुत बुरा प्लान है। क्यों ना तुम उनका ध्यान भटकाओ और मैं उसकी तरफ जा पाऊँ। क्योंकि यहाँ मैं अंदर फंसा हुआ हूँ और तुम उड़ सकते हो, जैसा तुम हमेशा मुझे कहते रहते हो। हाँ, बात तो सही जी। मुझे खुशबू आ रही है, वो भी किसी कुत्ते की। डारियस, यहाँ पक्का कोई कुत्ता है। ओ, ये तो मेरी खुशबू है। डरावने डॉग्स, तुम लोग यहाँ तमाशा देखने के लिए आए हो क्या? कैसा तमाशा? ओ? कैसा तमाशा? इसे कहते हैं एक बुद्धू डॉगी का सवाल। एक शाही कबूतर का नाच वाला तमाशा है ना। रोम में तमाशा किया 6 साल तक, सब मंत्रमुग्ध। सीजर ने भी 2 बार देखा, रो पड़ा। वो इसे कबूलेगा नहीं क्योंकि वो सीजर है ना, लेकिन वो रोया जरूर, एक किसी बच्चे की तरह। हमारे पास वक्त नहीं है। नहीं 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 नहीं, रुको, ये तमाशा अब शुरू ही होने वाला है जी। ठीक है। क्या कर रहे हो यार? मुझे मत देखो नहीं। अरे वाह, ये कबूतर तो अच्छा नाचता है। अरे रुको रुको, अगला आइटम तो देखो। अरे मेरी बात तो सुनो। अरे क्या तुम्हारे मालिक कहाँ है? कहाँ है मालिक? कौन? मिलर? मैं किसी मिलर को नहीं जानता। मेरी मालकिन तो एक प्रेग्नेंट लेडी है, तुम्हें वो काफी पसंद आएगी। ये वही है। वो कहाँ है? रुको, तुम लोग मेरी को ढूंढ रहे हो? क्या मैंने प्रेग्नेंट लेडी कहा? मेरा मतलब मिलर ही था। मैं तो बस एक मिल का गधा हूँ जो छुट्टी पर है। वैसे मैरी कौन है? बोलता रहे, बोल। ठीक है जी, बुरा प्रदर्शन था, मुझे संभालने दो। देखिए यारो, गधे ढीठ होते हैं। ये आपको कुछ भी नहीं बताएगा। आपको इसे पीटकर इसे उगलवाना होगा। रुको, क्या? इसने खुद को पट्टी नहीं लगाई होगी। ये उसी की खुशबू है। अब हमें पता लगाना होगा कि वो किस तरफ गई है। उसे तुम्हारी ओर से हेलो कह देंगे। उन्होंने गेट खुला छोड़ दिया। ओके, शाही कारवां इसी तरफ है। हम उन तक टाइम पर पहुंच जाएंगे जी। रुको, कहाँ जा रहे हो? हमें उस तरफ जाना है। हाँ, पर मैरी उस तरफ गई है। ना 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 ना, शाही कारवां इस बचाव कार्य का इंतजार नहीं करेगा, खासकर जब वो गुंडा उसके पीछे पड़ा हो। वो आदमी बहुत ही खतरनाक है। मैं उसे कोई नुकसान नहीं होने दे सकता डेव। वो मेरे साथ बहुत अच्छी थी। अरे यार, वो हमें कब से इस दिन का इंतजार था। बस एक पल की तो बात है। जैसे ही पता चल जाए मैरी सेफ है, हम मुड़कर शाही कारवां में जुड़ जाएंगे। ठीक है? ठीक है, चलो। तो अब हमें यहाँ से मुड़ना होगा। अब चलो, मुझ पर छोड़ो, मुझे शॉर्टकट पता है।